जय जगन्नाथ दर्शक बंधु मैंने तो दर्शक बंधु आज जो टॉपिकटा देखिपे मु जो स्प्रे करा कहीं से विषय कथा दर्शक बंधु तो देखिपार मु आपन को शुणे दूची गोटे भॉइस अच्छी जोटा माने आपण शुणे जो घड़घड़ के गोटे साउंड हुए से साउंड एक्चुअली दर्शक बंधु कहीं हुए यहाँ आप जानते प्राय ठंडा हेले हुए ना आमर जो इक्वली हेले से जिनस देखा दिए ठंडा है केमी जान जो बाड़ को ही घड़घड़ साउंड होउजी से बाड़ को आप जिते से बॉयलर हो या देसी हो ताको जिते हाथ में धरवे ता भर गोटे घड़घड़ कि आपको फिल हे घड़घड़ हो जापारे से ठंडार कारण कौन हो प्रायतः जो बॉयलर जो भाई मैंने चाष कर प्राय 25 दिन पर ठंडा धरबार आरंभ करे तो सही समय कौन हुए आंटीबायोटिक भी प्रयोग करवा माने असुविधा हुए आउ बेले बेले आंटीबायोटिक जोड़ा दौथे से कम करनी तो सही समय कौन कर विटामिन हो माने लिवर टॉनिक हो सब जिन बंद देवा बंद कर दे खाली आपन गोटे देखो आपण को आगु को से स्प्रेटा आम ये जो स्प्रे करा ये बाड़ जो माने आमर बॉयलर था जो था से ऊपर मराहब प्लस फार्म रे मराहब जो कम कर आसतु ये मेडिसिनटा कौन आपको भी देखेबी केते डोज देवार देखेबी तो आप भिडियो बन था दर्शक बंधु तो आउ गोटे मेन इम्पोर्टेंट कथा कही रखे दर्शक बंधु आपन को आगुरी भिडियो देखी जे माने जो मैंने खाई पारना कि बेसी इनफेक्टेड होती केमती माने खाଇବା देवा कथा से सब विषय कही दर्शक बंधु तो से भिडियो भी देखी ना जाकि देखिपारे मुझे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक देदेवी तो दर्शक बंधु यही हिसाब से आपड़ ये देखु यहाँ हूँ B904 यहाँ हूँ आंटी में जोटा आमर जो भाइराल इन्फेक्शन है कि जो किसी है आम फार्म को क्लीन करवा अच्छे तार डोज हिसाब से देखिपे पछपटे तार डोज लिखाई जो बाड़ अच्छा क्यों हिसाब से देवा कथा माने जो नथिले कौ हिसाब से देवा कथा से हिसाब से आपड़ या मिसेकी स्प्रे साइज आपड़ दे पारे तो बॉयलर को दे पारे नचित आपड़ फार्म क्लीन कर या तार मात्रा अधिक करके आपड़ टोटाल फार्म जाकर समस्त आड़े दे पारे जो जो आग को इन्फेक्शन हबार भी चांसेस कम रहा बाड़ू जो गोटे पक्षर माने गोटे जो बॉयलर आ गोटे बॉयलर पाखक जो इन्फेक्शन जाऊँगी से इन्फेक्शनटा भी बंद हो तेणु देखो दोस्तों मु साउंडटा आपको शुणे दूँगी जो भल लगे तो दर्शक बंधु निहाती जोड़ी था एमती इनफर्मेटिव वीडियो पाइबापी तो देखा नेक्स्ट वीडियो दर्शक बंधु जय जगन्नाथ।